नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ पूरा। दोस्तों, आज हम आपको सांस फूलने या सांस चढ़ने की समस्या को दूर करने के लिए कुछ लाभकारी अभ्यास बताएंगे। दोस्तों, सांस फूलना या सांस चढ़ना एक बेचैनी भरी स्थिति होती है जिसमें हमारे फेफड़ों में पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन नहीं जा पाती है, जिस कारण हमें सांस लेने में दिक्कत, छाती में जकड़न जैसी समस्या उत्पन्न हो जाती है। इसे सबसे पहले हम करेंगे भुजंग आसन। इसे करने के लिए आपने सबसे पहले ऐसे पेट के बल सीधे लेट जाना है और अपने दोनों पैरों को पीछे से ऐसे मिला लेते हैं और अपने दोनों हाथों को अपने कंधों के पास ऐसे अपनी छाती के पास ऐसे रख लेते हैं। फिर अपने हाथों को और फिर इसके बाद श्वास अंदर भरते हुए अपने सिर को ऐसे ऊपर को उठा लेते हैं और अपने दोनों कोहनियों को ऐसे सीधे कीजिए। अपने शरीर को पीछे की ओर ऐसे स्ट्रेच करना है। 30 सेकंड ऐसे ही होल्ड करके रखें। फिर श्वास छोड़ते हुए धीरे धीरे ऐसे नीचे को कर लेते हैं और अपनी ठोड़ी को ऐसे जमीन पर स्पर्श करते हैं। श्वास भरते हुए ऐसे भुजंगासन की पोजीशन में आते हैं। अपने शरीर को पीछे की तरफ स्ट्रेच कीजिए। इस अभ्यास को करने से हमारे फेफड़ों में ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में जाती है और यह समस्या श्वसन संबंधी समस्त विकारों को दूर करने के लिए बहुत ही अच्छा अभ्यास होता है। श्वास छोड़ते हुए नीचे। ऐसे ही इस अभ्यास को आप 5 से 6 बार प्रैक्टिस कीजिए। फिर इसके बाद हम भुजंग आसन की सेकंड वेरिएशन को प्रैक्टिस करेंगे। इसे करने के लिए आपने अपने दोनों हाथों को अपने आगे से ऐसे रख लेना है। फिर श्वास अंदर भरते हुए आपने अपनी कोहनियों को ऐसे ऊपर, अपने दोनों कोहनियों को ऐसे जमीन पर सटा लेना है और अपने सिर को ऐसे पीछे की तरफ करना है। भुजंग आसन 2। इसमें आपके दोनों हथेलियां और कोहनी जमीन को स्पर्श करें और अपने कंधों को ऐसे सीधे करते हुए अपने सिर को पीछे की तरफ ले जाइए। फिर श्वास छोड़ते हुए नीचे। ऐसे ही इस भुजंग आसन 2 को भी आप 5 से 6 बार प्रैक्टिस कीजिए। श्वास भरते हुए ऐसे अपने सिर को ऐसे पीछे ले जाइए। श्वास छोड़ते हुए नीचे। पहले आप इसे ऐसे ही स्लोली प्रैक्टिस कीजिए, फिर आप तीव्रता से इसे प्रैक्टिस करेंगे। धीरे धीरे प्राइमरी स्टेज में आ जाते हैं। इसके बाद हम भुजंग आसन 3 को प्रैक्टिस करेंगे। इसे करने के लिए आपने अपने दोनों हाथों को ऐसे अपने छाती के पास ऐसे रख लेते हैं। अपने पैरों में 1.5 से 2 फीट का ऐसे स्पेस रख लेते हैं। श्वास भरते हुए अपने सिर को ऐसे ऊपर को उठाते हैं। अपनी कोहनियों को ऐसे सीधे करते हैं। अपनी दोनों हाथों को ऐसे सीधे कर लीजिए और फिर इसके बाद आपने राइट साइड ऐसे बेंड हो जाना है और अपने लेफ्ट पैर के एड़ी को ऐसे देखना है। अपने पूरे शरीर को ट्विस्ट करना है। फिर श्वास छोड़ते हुए ऐसे सेंटर में आते हैं। फिर इसी अभ्यास को दूसरी तरफ से प्रैक्टिस कीजिए। श्वास भरते हुए ऐसे पीछे को देखना है, कुछ देर होल्ड करके रखना है। फिर सेंटर में आते हैं। जो इसका एक चक्र हुआ। ऐसे ही इस अभ्यास को आप 5 से 6 बार प्रैक्टिस कीजिए। श्वास भरते हुए ऐसे ऊपर को किया, फिर अपने शरीर को ऐसे स्ट्रेच करना है। श्वास भरते हुए ऐसे अपने लेफ्ट पैर की एड़ी को ऐसे देखना है। श्वास छोड़ते हुए ऐसे सेंटर में आते हैं। श्वास भरते हुए राइट पैर की एड़ी को देखिए, फिर सेंटर में आते हैं। फिर धीरे धीरे ऐसे प्राइमरी स्टेज में आ जाते हैं। दोस्तों, इसके बाद हम करेंगे भुजंग आसन 4 को प्रैक्टिस करेंगे। इससे करने के लिए आपने ऐसे
ऐसे पेट के बल सीधे लेट जाना है और फिर अपने दोनों हाथों को पीछे से ऐसे इंटरलॉक कर लेते हैं और फिर श्वास अंदर भरते हुए अपने सिर को ऐसे ऊपर को उठा लेते हैं और अपनी हथेली को भी ऐसे ऊपर को उठा लेना है। श्वास को रोक कर रखें, फिर श्वास छोड़ते हुए धीरे धीरे नीचे अपनी हथेलियों को भी नीचे कीजिए और अपनी सिर को ऐसे जमीन पर स्पर्श कीजिए। ऐसे ही इस सर्पासन या भुजंगासन को आप 5 से 6 बार प्रैक्टिस कीजिए। श्वास भरते हुए अपने सिर को ऐसे ऊपर उठाते हैं, अपनी हथेली अपनी कंधों को भी ऐसे ऊपर को कीजिए, अपने दोनों हाथों को इंटरलॉक करके अपने हाथों को भी ऐसे ऊपर को उठा लीजिए, फिर श्वास छोड़ते हुए नीचे। इस अभ्यास को करने से सांस फूलना और श्वसन संबंधी समस्त विकार दूर होते हैं। फिर धीरे धीरे ऐसे प्राइमरी स्टेज में आ जाते हैं।